तो कैसे हैं आप लोग। नहीं, मैं कह रही नहीं हूँ, पर स्टिल आज हम एक टेस्ट करने वाले हैं। ये एक सॉफ्ट ड्रिंक है जो कि रिलायंस जियो मार्ट या फिर आपको रिलायंस फ्रेश के स्टोर्स पे मिलेगी। रिलायंस ने नई लॉन्च करी गई है, तो काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे थे कि ये काफ़ी सस्ती है, तो इसका टेस्ट सिमिलर है कि नहीं है, तो वो अपन टेस्ट करने वाले हैं। तो ये है लेमन फ्लेवर। वैसे दिखने में तो ये लिम्का जैसी है, अब देखते हैं ये टेस्ट लिम्का जैसा है क्या। ये 2 लीटर की बॉटल मुझे पड़ी है 40 रुपये के करीब की, और लिम्का 600 ml आती है 40 रुपये के करीब की। तो देखते हैं टेस्ट सिमिलर है क्या। रंग तो सिमिलर है, गैस भी काफ़ी है, मतलब लाइट सॉफ्ट ड्रिंक नहीं है जैसे कि कार्बोनेटेड ना हो ढंग से जबकि सस्ती ड्रिंक्स होती है। लेट्स टेस्ट इट। ओके, तो इसमें काफ़ी बबल्स गायब हो गए एकदम से। कार्बोनेटेड तो है, वैसे अपने को टेस्ट के बाद इसकी एसिडिटी पता चलेगी। देखिए आप, बबल्स तो हैं। ओके, तो टेस्ट इसका लिम्का जैसा तो मैं नहीं कह सकता, पर यू नो इट्स टेस्ट लाइक नींबू पानी विथ अ लिटिल कार्बोनेटेड वाटर, बस गैस्ड नींबू पानी। बुरा नहीं है, इट्स स्वीट, इट विथ अ लेमन पंच, बट इट डज नॉट टेस्ट लाइक लिम्का, विच मेक्स सेंस। रेट्स कोई मैच ही नहीं कर रही बिल्कुल, पर स्टिल यू कैन बाय इट, कॉज 2 लीटर अगर 40 रुपये में मिले तो इससे तगड़ी तो और कोई बात हो ही नहीं सकती। इसमें स्वीटनिंग एजेंट्स में एस्पार्टेम यूज्ड है, थोड़ी बहुत शुगर है, लेकिन मेजरली एस्पार्टेम ही है, केवल 2% शुगर है। थोड़े बहुत स्टेबलाइजर्स, एसिडिटी रेगुलेटर्स एज नॉर्मल। इन जनरल सबके लिए सेफ। 2 लीटर एंड मेड इन इंडिया। फाइन, तो इस पर MRP है ₹99, एंड इफ़ वी वांट टू रिसाइकिल दैट प्लास्टिक वी कैन सेल दिस प्लास्टिक एट द रेट ऑफ 15 रुपीज़ पर kg। ये है एनर्जी ड्रिंक। Thank you, like, share and subscribe to my channel.